अल्हम्दुलिल्लाह एक नई सुबह की शुरुआत के साथ सुबह उठने के बाद वेदर चेक किया। वेदर नॉर्मल की तरह, बादल थे ना ही गर्मी, मतलब धूप भी थी। यहाँ पे मैंने सबसे पहले अपना नाश्ता ख़त्म किया। कल मुझे बहुत सारे लोगों ने कहा हैवी नाश्ता, तो आज मैंने लाइट से किया। उसके बाद मैंने नूडल्स बनाए। नूडल्स बनाने के बाद यहाँ पे मेरे फादर को ऐसे आलू बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैंने यहाँ पे आलू हरे चूल्हे के ऊपर रखे, उनको उतारा, छिलके उतार के यहाँ पे मैं उनको कट करने लगी थी। जब तक मैं कट करती हूँ, आप लोगों ने मुझे लाजमी फॉलो कर लेना यूट्यूब के ऊपर भी। यहाँ पे लंच का टाइम हो गया था, फ्राइडे का दिन था, तो हमारे घर फ्राइडे वाले दिन मोस्टली सिर्फ चावल ही बनते हैं। तो यहाँ पे मैं चावल वगैरह बनाने लग गई थी। जब तक मेरे चावल भी होते हैं, यहाँ पे भी मुझे फॉलो कर लें। और यहाँ पे मेरे चावल बन के रेडी हो गए थे, सब नमाज़ अदा करके आए थे, तो हम लोगों ने चावल एंजॉय किया। उसके बाद इवनिंग का व्यू चेक करें, माशाल्लाह से इतना ज़बरदस्त था, कूल कूल।